सोचा है गाड़ी का फ्यूल कैप टाइट करते समय ये आवाज क्यों आती है? ज्यादातर ओनर्स मैनुअल गाड़ी के फ्यूल कैप को 3 क्लिक तक टाइट करने को रिकमेंड करते हैं, पर अगर 3 से ज्यादा कर दिया तो कोई प्रॉब्लम नहीं। पहली बात, फ्यूल कैप का ऐसे क्लिक करना एकदम नॉर्मल है फ्यूल टैंक को अच्छे से सील करने के लिए, पर अगर क्लिक ना करे तो चेक इंजन लाइट जैसी प्रॉब्लम आ सकती है। दूसरी बात, ये क्लिकिंग फंक्शन एक तरह का फेल सेफ है जो कैप को ओवर टाइटन और डैमेज होने से बचाता है। तो चाहे 3 बार घुमाओ या 300 बार, ये फ्यूल कैप एक सेट टॉर्क लिमिट तक ही टाइट होगा, उससे ज्यादा नहीं। हाँ, पर इसका मतलब ये नहीं कि इसका बेब्लेड बना दे। बाकी वीडियो इंफॉर्मेटिव लगी तो शेयर जरूर करना।